4 बिलियन मतलब गाइज रिसेंटली सौरभ जोशी ने अपने व्लॉग में बताया था कि उन्होंने एक बहुत बड़ा अचीवमेंट कंप्लीट कर लिया है, जो कि उन्होंने 4 बिलियन व्यूज़ कंप्लीट कर लिए अपने चैनल पे। तो इसी पे पीयूष ने सौरभ जोशी को एक एपिक रिप्लाई दिया था, तो चलिए वो देखते हैं। तो गाइस हमारा एक बहुत बड़ा अचीवमेंट हमने कर लिया है। हमारे चैनल पे 4 बिलियन व्यूज़ कंप्लीट हो गए हैं, 4000 मिलियन। अब जैसे मैं बोल रहा हूँ, छाती ठोक के बोल सकता हूँ कि 4 बिलियन व्यूज़ मेरे खुद के हैं, हमारे खुद के हैं, हमारे चैनल के। छाती ठोक के बोल सकते हैं, छाती ठोक के बोल सकते हैं पीयूष के नाम पे लिए। आप लोगों को पीयूष की थग लाइफ कैसी लगी कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।